ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم میرے دوستو اور ساتھی سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک معجزے کا ذکر فرمایا معجزے کا معنی ہوتا ہے عاجز کرنے والی بات عاجز کرنے والی چیز اور جب معجزے کا لفظ بولا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے کسی نبی کے ہاتھ پر ایسی چیز ظاہر کر دیں جو عام آدمی نہیں کر سکتا اس کو کہتے ہیں معجزہ جتنے معجزات قرآن کریم میں بیان ہوئے ان پر ایمان لانا فرض عین ہے یہ میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ آج اب دوبارہ یہ شوشہ اٹھایا جا رہا ہے کہ جو معجزات ہیں ان کا انکار کیا جا رہا ہے سنتے ہوں گے سنا ہوگا نعوذ باللہ یوں کہہ دیا جاتا ہم معجزے نہیں مانتے نعوذ باللہ جو معجزہ قرآن کریم میں بیان کیا گیا اگر کوئی اس کا انکار کر دے کہ تو وہ دائرہ ایمان سے ہی نکل جاتا ہے اس لیے زبان سنبھال کے رکھنے کی بات ہے بڑی اہم بات ہے کیونکہ جب یہ ایسے موقع آتے ہیں نا تو آج مصیبت ہے کیا کریں یہ سوشل میڈیا ہمارے لیے مصیبت بن گیا بارہا میں عرض کر رہا ہوں اب اس بات کو اچھے طریقے سے ہم پہچان بھی چکے ہیں کہ آج ہمارے ایمان پر حملہ ہو رہا ہے ایمان پر حملہ ہو رہا ہے معمولی بات نہیں اس لیے زبان سنبھال کر رکھنی چاہیے بات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے چند چیزیں اس سے متعلق میں عرض کروں گا اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور ہمارے نسلوں اور قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرمائے محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے معراج عطا فرمائی یہ ہمیں سب معلوم ہے اس معراج کے دو حصے ہیں ایک حصہ زمینی سفر کا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک ایک حصہ آسمانی سفر کا
کہ مسجد اقصی سے ساتوں آسمان اوپر سدرت المنتہا تک، ان دونوں کا ذکر قرآن کریم میں موجود ہے. جو پہلا حصہ ہے اس کا ذکر بنی اسرائیل کی پہلی آیت میں، جس کو فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله، کہ پاک ہے وہ ذات کہ جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گئی. وہ مسجد اقصی جس کے ارد گرد ہم نے برکت رکھی ہے، کیوں لے گئی؟ لنریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اس کو اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں دکھا سکیں. یہ ذکر ہے، یہ مسجد حرام سے مسجد اقصی، پھر مسجد اقصی سے سدرۃ المنتہا تک. اس کا ذکر سورۃ النجم میں ہے، والنجم اذا ہوا، پڑھتے ہوں گے قرآن کریم کی یہ سورت، سورۃ النجم، اس کے اندر اس کا ذکر ہے. کبھی موقع ملا تو پھر وہاں تفصیل بیان کی جائے گی انشاءاللہ. تو دونوں باتیں، یہ معجزہ ذکر ہے، لہذا اس معجزے کا ماننا یہ ہمارا ایمان ہے، اس پر ایمان لانا ضروری ہے. محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ معجزہ عطا فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے سلسلے کی آخری کڑی، تمام انبیاء سے اللہ تبارک و تعالی نے بذریعہ فرشتوں کے بات فرمائی، لیکن محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے افضل نبی ہیں، سب کے سردار ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان سے بنفس نفیس ملاقات فرمائی ہے. یہ جتنا عظیم الشان واقعہ ہے اتنے اس میں عظیم الشان اسباق بھی ہیں. ہمیں سبق بہت سارے دیے گئے ہیں، وہ بھی ایک لمبی تفصیل ہے. یہ جو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر ہے، یہ اس دور کے اندر اونٹوں پر اگر ہوتا تو یہ 40 راتوں کا سفر ہے، 40 راتوں کا. اور اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہی رات میں کروا دیا، نہ صرف اتنا بلکہ ساتوں آسمانوں سے اوپر بھی کروا دیا، پہنچ بھی گئے، واپس بھی آ گئے. اور یہ بھی یاد رکھنا ہے، یہ خواب نہیں تھا، یہ خواب نہیں تھا، بلکہ بیداری کی حالت میں اپنے جسم مبارک کے ساتھ آپ نے یہ سفر فرمایا ہے، بیداری کی حالت میں. اب تو سائنس بہت ساری چیزیں آسان کرتی چلی جا رہی ہے نا، کہتے چاند تک پہنچ گئے، ابھی چاند تک پہنچ گئے تو پھر آسمانوں تک پہنچنا کون سا مشکل کام ہے. اور اللہ تعالیٰ نے خاص سواری بھیجی جو خچر کی طرح سمجھے تھی، اس کا نام تھا براق. اور اس سواری کی تیز رفتاری کا عالم کیا تھا کہ ارشاد فرمایا جہاں اس کی نگاہ پڑتی تھی وہاں اس کا قدم پڑتا تھا. نگاہ کا سفر بہت تیز ہے انسان کی، تو اس کی اتنی تیز رفتاری سے سفر ہوا کہ آپ نے اسی رات میں مسجد اقصی بھی پہنچے اور وہاں سے ساتوں آسمانوں اوپر رب تعالی کی بارگاہ میں بھی پہنچے اور اللہ سے ملاقات کر کے پھر دوبارہ زمین پر تشریف بھی لے کر آ گئے. بعض لوگ سائنس پڑھتے ہیں تو وہ انکار کر دیتے ہیں، کیونکہ سائنس تجربات اور مشاہدات کا نام ہے. سائنس کے اندر صرف اتنی بات ہے، وہ کہتے ہیں جو تجربہ جو مشاہدہ ہماری آنکھوں نے کیا ہم وہ بات کریں گے، دوسری نہیں کریں گے. سائنس تو اب تک آسمان کو نہیں تسلیم کرتی، ہم جس کو کہتے ہیں نا آسمان، سائنس نہیں. آپ سائنس کے اندر پڑھے ہوئے ہیں سب جو پڑھتے ہیں، سائنس کے اندر آسمان کا لفظ نہیں آتا. ان سے پوچھے جی اوپر کیا کہتے ہیں، خلا ہے، خلا، اس کے اوپر کا خلا، اس کے اوپر کا خلا، اس کائنات کی انتہا کا، ابھی تک ہم وہاں تک نہیں پہنچے، ابھی تک ریسرچ جاری ہے. کیا جاری ہے؟ ریسرچ جاری ہے. کسی آدمی نے سعودی عرب جانا ہے تو سعودی عرب جانے کا راستہ اگر وہ کراچی والے سے پوچھے کہ کراچی والے سے پوچھے کہ بھائی سعودی عرب جانے کا راستہ کیا ہے، تو وہ کیا بتائے گا؟ وہ کوئی راستہ نہیں ہے، کراچی والا کراچی تک موجود ہے، اس کے آگے سمندر ہی سمندر، سمندر سے آگے پانی پانی ہے، وہاں کوئی نہیں جا سکتا.
तो वहां का कोई बताएगा नहीं, कराची तक जिसने सफर किया आगे उसने देखा ही नहीं, उसने समंदर ही देखा है, वो कहेगा वहां जाने का कोई रास्ता नहीं है। मदीने का रास्ता पूछना है तो उससे पूछो जो मदीने से होकर आया है, उससे पूछो जो मक्के से होकर आया है। जिसका सफर दुनिया तक है उससे साइंसदान से अगर पूछेंगे कि ऊपर क्या है वो नहीं बता सकता, उससे पूछो जो सिदरतुल मुंतहा से होकर आया है वो बताएगा वहां तक जाया जा सकता है। पूछना उससे, इसलिए दुनिया वाले से नहीं पूछना, उससे पूछना जो वहां से होकर आया, और जो होकर आया वो भी ऐसा जिसको मुशरिकीन भी कहते थे ये सच्चे हैं, जिनको दुश्मन भी कहे ये सच्चा है तो उसकी सच्चाई में कोई शक हो सकता है? दुश्मन भी कहने पर मजबूर था। और फिर वो तो हमारे प्यारे आका महबूब किबरिया खातमुल अंबिया सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जिनकी जबान नबूवत से जो निकलता है सिवाय सच के और कुछ नहीं निकलता, उन्होंने फरमा दिया, हमने यकीन कर लिया। और वो यकीन करना इसी का नाम ईमान है। महबूब किबरिया खातमुल अंबिया सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए और आपने बताया मुशरिकीन को कि इस तरह मेरा रात को सफर हुआ, तो ये सब बैठ गए। बात थोड़ी सी तवज्जो की है, इनको पता था कि जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असफार तो बहुत किए हैं लेकिन फलस्तीन का कोई सफर नहीं किया आपने अभी तक, इनको पता था आपने नहीं किया था, आप बैतुल मकदस तशरीफ नहीं लेकर गए अपनी जाती जिंदगी में उस रात से हटकर। इसलिए उन्होंने कहा कि अब हम सवालात करते हैं, अगर ये वाकियतन मस्जिद अक्सा गए हैं तो हमें बताएंगे कि वहां क्या क्या था। बैठकर सवाल शुरू कर दिए। सवाल क्या किए कि मस्जिद अक्सा में दरवाजे कितने हैं, खिड़कियां कितनी हैं, मसलन सतून कितने हैं, मुख्तलिफ सवाल। और जाहिर है कि हम इस मस्जिद के अंदर अरसा दराज से नमाज पढ़ रहे हैं, हमसे पूछे कि नूरानी मस्जिद की खिड़कियां कितनी है कोई भी नहीं बताएगा, हम खिड़कियां कितने थोड़ी आते हैं यहां पर, पंखे कितने लगे हुए हैं इसके अंदर, सतून कितने, कोई नहीं बताएगा, इसलिए कि ये काम करने के लिए आते नहीं है। तो महबूब किबरिया खातमुल अंबिया सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मजबूत हदीस शरीफ में है, मुस्तनद हदीस शरीफ में है कि उन्होंने उधर से सवाल करना शुरू किए तो मुझे परेशानी हुई, अल्लाह ताला ने मक्का में बैठे हुए बैतुल मकदस और मस्जिद अक्सा मेरे सामने कर दी, वो सवाल करते जाते मैं जवाब देता जाता। आज कहते हैं यह भी अकल में नहीं आती कि मक्का में बैतुल मकदस कैसे नजर आ गया, ओ ये तो साइंस ने आसान कर दिया, ये मोबाइल की डिब्बी है जो हमने अपनी अकल से बनाई है, मोबाइल यहां से बैठकर लाखों मील दूर का मुशाहिदा होता है कि नहीं होता, यहां बैठकर अपने मोबाइल में एक बटन दबाओ मस्जिद हराम नजर आती है कि नहीं आती, कोई भी मुल्क देखना चाहे आता है कि नहीं आता, जिस चीज को अपनी अकल से बनाया वहां तो हम माने कि दूर वाली चीज नजर आ जाती है, और जो खाली के अकल है वो कैद दिखाने पर कादिर नहीं कि दूर की चीज जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखा दे। हम तो अकल के पीछे पड़ जाते हैं, जब अकल के जरिए यहां तक सफर कर सकते हैं तो जो खाली के अकल है जिसने सारी दुनिया को दानिशमंदी और अकलमंदी अता फरमाई है वो कादिर नहीं है कि वो इतनी दूर बैठी हुई इतनी दूर की जगह को जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कर दे। कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते गए। अब ये हैरान होगा कि ये तो जवाब सारे सही दे रहे हैं, उन्होंने देखी हुई थी, जवाब तो सारे सही है। इसलिए बाहर निकला अबू जहल और बाहर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला से मुलाकात हुई और कहा कि अगर कोई आदमी यह कहे कि मैं रातों रात मस्जिद अक्सा गया, हां ये रातों रात उसने सफर किया, क्या यह बात मानने की है? और यह भी कहे कि मैं इससे भी आगे सफर किया, तो उनका यह बात मानने की तो नहीं है। कहा कि तुम्हारे दोस्त जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर कि वो कहते हैं कि मैं रातों रात मैंने सफर किया मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा का और मस्जिद अक्सा से सिद्दतुल मुंतहा तक पहुंचा फिर वापस आ गया, तो फरमाया अगर वो कहते तो सच कहते हैं। ये ईमान है, ये ईमान चाहिए मोजजे के लिए, ये ईमान चाहिए कि मोजजे जब सामने मोजजा आ जाए तो फिर अकल के घोड़े नहीं दौड़ाए जाते, अकल के घोड़े नहीं दौड़ाए जाते। और कुरान करीम में भी अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात हमें बतलाई है। ये हमारे ऊपर इल्जाम लगाया जाता है ना, बाज़ लोग कहते हैं ये मुसलमान जो है अनदेखी चीजों पर ईमान लाते हैं, हलाते हैं ईमान हम अनदेखी चीजों पर, लेकिन कौन सी अनदेखी चीजों पर, कि कौन सी अनदेखी चीज जिसके बारे में हमें बताया जाए तो हम ईमान ले आएंगे? वो अनदेखी चीज जिसके बारे में रब का कुरान बताए, जिसके बारे में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए, हम उस पर ईमान ले आते हैं। और ये हुक्म यही बताया गया, अलिफ लाम मीम जालिकल किताब ला रईब फी हुदल्लिल मुत्तकीन, हुदल्लिल मुत्तकीन के बाद गया अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, जो अनदेखी चीजों पर ईमान लाते हैं। कुरान करीम के बारे में फरमाया गया ना, हुदल्लिल मुत्तकीन है, मुत्तकियों के लिए हिदायत है। और दूसरी जगह
कुरान करीम के बारे में फरमाया हुदल्लिन नास, ये लोगों के लिए हिदायत है। ये बात समझ में आ जाए तो बात ये वाली हमारी वाली समझ में आना आसान हो जाएगा। एक है लोगों के लिए हिदायत, एक है मुत्तकियों के लिए हिदायत, उसको समझ लें। हिदायत अरबी के अंदर दो माने में इस्तेमाल होता है और कुरान और हदीस में इस्तेमाल हुआ। एक है किसी को रास्ता दिखाना, कोई हमसे यह पूछे कि मैंने लतीफाबाद जाना है, उसका रास्ता क्या है, हम उसको रास्ता बता दें, लतीफाबाद जाने का रास्ता यह है। मार्केट जाना है, मार्केट जाने का रास्ता बता दें, यही खड़े खड़े बता दें कि यह रास्ता है, इसको कहते हैं रास्ता दिखाना, यह भी हिदायत है। और एक क्या है, एक है मकसूद और मंजिल मतलूब पर पहुंचा देना, कि उसने पूछा कि मैंने मार्केट जाना है, वहां कैसे जाऊं, हमने हाथ पकड़ा, अपनी गाड़ी में बिठाया और वहां मार्केट में छोड़कर कहा यह है मार्केट जहां आप आना चाहते हैं, यह है मकसूद और मतलूब तक पहुंच गया। तो अल्लाह तबारक व तआला का कुरान सारी इंसानियत के लिए राह हिदायत है, यह हिदायत का रास्ता दिखाता है सारी दुनिया के इंसानों को, जो भी हो, चाहे वो काफिर हो, मुशरिक हो, हिंदू हो, सिख हो, सबको यह हिदायत का रास्ता दिखाता है और मंजिल मकसूद पर सिर्फ मुत्तकीन को पहुंचाता है। मंजिल मकसूद पर मुत्तकी पहुंचेगा, इसलिए हमें हुदल लिल मुत्तकीन, वरना तो हिदायत सबके लिए, लेकिन मंजिल मकसूद वाली हिदायत मुत्तकियों को मिलती है। और मुत्तकी कौन है, तकवे वाले कौन है, परहेजगार कौन है, उनकी पहली निशानी यह बयान फरमाई, जो अनदेखी चीजों पर ईमान लाते हैं, ये उन चीजों में से एक है। जन्नत हमने नहीं देखी, हमारा ईमान है जन्नत मौजूद है। जहन्नुम हमने नहीं देखी, हमारा ईमान है जहन्नुम मौजूद है। बहुत सारी चीजें हमने नहीं देखी, फरिश्ते हमने नहीं देखे, हमारा ईमान है फरिश्ते मौजूद है और हम ईमान लाते हैं। यही है यकीन, यही है ईमान अनदेखी चीजों पर, जिसके बारे में अल्लाह ने फरमा दिया, जिसके बारे में जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, हम उस पर ईमान ले आते हैं। इसी का नाम है ईमान बिल गैब। तो जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दिया कि मेरा यह सफर हुआ और मैं वहां से वहां तक पहुंचा, तो हमें उस पर यकीन रख लेना चाहिए। जैसे कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के सामने आई तो अकल को एक तरफ रख दिया। आज सबसे बड़ी बात यह कि लॉजिक, लॉजिक चाहिए हमें, इसकी दलील चाहिए, अकल में नहीं आ रही बात। ये बारहा में अर्ज कर चुका, अकल हमारी एक जगह पर जाकर रुक जाती है, उसके आगे अकल काम नहीं करती। अकल की एक इंतहा है, वहां से आगे काम नहीं करना। इंसान अल्लाह ताला ने उसको आजादी है, हाथ है, हाथ से हमें कुछ चीजें मालूम होती हैं, हमारी आंख है इससे देखकर कुछ चीजें मालूम होती हैं, हमारे कान है इससे देखकर कुछ चीजें मालूम होती हैं, लेकिन कैसे मालूम होगी। हाथ यहां तक मेरा जा रहा है, एक हद है, हद तक, हद के अंदर अंदर ये बता सकता है उसको, हाथ लगाकर ये चीज गर्म है या ये चीज सर्द है, ठंडी है, ये चीज सख्त है या नरम है, ये एक हद तक काम करेगा। मस्जिद के बाहर कोई चीज है या बरामदे में कोई चीज है, हाथ नहीं बता सकता वहां जो पड़ी हुई चीज है वो क्या है, हाथ का काम नहीं है, महदूद है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जबान की नेमत भी दी है, जबान वो बताएगी जो मुंह में चीज जाएगी, इसके बाहर जो चीज है जबान नहीं बता सकती, खट्टी है मीठी है, इसका जायका कैसा है, ये जबान ने बताना है। जबान के ऊपर चीज रखते ही अल्लाह ताला ने इसके अंदर ऐसा ऐसे अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर मसामात और ऐसे पट्टे रखे कि रखते ही वो जबान फौरन दिमाग को बताती है कि यह तो आम है, यह अमरूद है, यह सेब है, यह अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का मुजाहरा है। ये भी एक हद तक है, ये जबान मुंह की हद तक है, हाथ आगे चला गया, आंख थोड़ी सी और आगे काम करती है, आंख दीवार तक देखती है और दीवार तक हर चीज को बताती है, यहां क्या चीज है, ये जानवर है, इंसान है, जानने वाला ना जानने वाला सब बताती है। दीवार के पीछे काम नहीं करती, दीवार के पीछे इंसान का कान काम करता है, कान सुनता है, दीवार के पीछे से आवाज आ रही है, किसकी आवाज आ रही है, मर्द की है, औरत की है, जानवर की है, इंसान की है, मैं उसको जानता हूं नहीं जानता वगैरह वगैरह, ये कान बताता है। हर एक की हद है, जबान की हद है, हाथ की हद है, आंख की हद है, कान की हद है, ऐसे ही ये सारी चीजें देख दाख कर ना आंख बता सकती है, ना जबान बता सकती है, ना कान बता सकते हैं, ना हाथ बता सकते हैं, ये चीज बनी कैसे है, ये तामीर कैसे हो गई, ये पंखा कैसे बना है, ये इतनी बड़ी आलीशान तामीर किसने कर दी, ये अकल बताती है इंसान की, कि अकल बताती है इसको बनाने वाला कोई है, ये किस तरीके से बनी, इसको मिस्त्री आया, उसने मसाला लगाया, फला चीज लाई, और पूरी एक तफसील है, ये इंसान की अकल इसको समझाती है। जिस तरह हाथ एक जगह जाकर अपना काम बंद कर देता है, आंख एक जगह जाकर अपना काम बंद कर देता है, अकल भी एक जगह जाकर काम बंद कर देती है, जहां अकल की इम्तिहा होती है वहां वही की इब्तदा होती है। इसलिए अकल के तराजू में जो वही को तोलने लगता है वो गुमराह हो जाता है, वो भटक जाता है, वो रस्ते से चला जाता है। कोई आदमी सुनार के, सुनार का तराजू अगर देखा हो आपने, इतना हल्का होता है, हवा भी लगे तो हिलता है, हवा से भी वो हिलता है, इतना हल्का है। उसमें कोई कहे मैं पहाड़ को तोलूंगा,
तो कहेंगे तेरी अकल मारेगी, पहाड़ को तोलेगा, पहाड़ तोलेगा, ये तराजू भी बाकी नहीं रहेगा, तो पहाड़ को क्या तोलेगा। ऐसे ही कोई समझे मैं अकल के अंदर मोजजे को तोलूंगा, तो मोजजे को नहीं तोल सकता, ये वही का काम है, ये अकल का काम नहीं है। जहां जहां तक अकल पहुंच सकती थी रब का हुक्म नहीं आया, और जहां जाकर अकल नहीं पहुंची अल्लाह का हुक्म नाजिल हो गया। हमेशा याद रखें। इसलिए बहुत सारे लोग कहते हैं वो साइंस के बारे में कुरान ने क्या बताया, कुरान ने ये नहीं बताया आपने पंखा कैसे बनाना, आपने एटम बम कैसे बनाना, गाड़ी कैसे बनानी, हवाई जहाज कैसे बनाना है। यहां तक अपनी अकल से पहुंच सकते थे, पहुंच गए, वहां तक पहुंच गए। जहां नहीं पहुंच सकते थे वहां रब का कुरान आया, जहां रब का कुरान आया अब अकल को एक तरफ रख के रब के कुरान पर ईमान लाना हमारा फर्ज है। यह हमेशा याद रखें यह बात। इसलिए यह समझना कि जी हमारी अकल में नहीं आ रही, तुम्हारी अकल में तो बहुत सारी बातें नहीं आती, तो उससे ये तस्लीम कर लेंगे कि इस पर अमल नहीं किया जाएगा। पहले दौर में अगर मोबाइल की बात करते किसी को तो मान लेता, ऐसा मुमकिन है यहां बैठकर आप सऊदी अरब में मस्जिद हराम को देख सकते हो, कहता पागल हो गया सटे आ गया, यहां कैसे देख सकते, इतनी दूर तो हमारी नजर नहीं जा सकती। लेकिन आज तस्लीम कर रही सारी दुनिया के, नहीं तस्लीम कर रही। इस बात को जहन में रखें। और अगर कोई साइंस पढ़ता है, साइंस पढ़ता है, जब भी उसका कोई सबक कोई चैप्टर खत्म हो जाए ना, साइंस पढ़ने के बाद एक चैप्टर खत्म हुआ तो वहां पर यह लफ्ज लाजमी जबान से बोल देना चाहिए, यह सब करने वाली जात अल्लाह की है, ये सब करने वाली जात अल्लाह की है। जब ये हो गया हमारा ईमान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की जात पर कि साइंस क्या बेचती है उसके सामने, जहां रब का हुक्म आ जाए। पढ़ते रहो साइंस, साइंस बढ़ो, लेकिन एक हद तक, जहां ये मैंने अर्ज कर दी हर चैप्टर के बाद, फिर इसी चीज में ना रहे कि दुनिया की फलां इसका सबब है, फलां सबब है, फलां सबब है। सबब तो है, बारिश का सबब बादल है, लेकिन इस बादल को बनाने वाला, इस बादल को भेजने वाला, इस बादल से बारिश बरसाने वाला, इस बादल को हुक्म देने वाला वो कौन है, वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की जात है। अल्लाह तक पहुंचे, ऐसा नहीं है कि फिर दाएं बाएं चला जाए। बहरहाल मैं अर्ज कर रहा था मोजजे पर ईमान लाना जरूरी है, मोजजे पर ईमान लाना जरूरी है, फर्ज आयन है। इसलिए जितनी बात मेराज की कुरान करीम में बयान फरमाई गई, मुस्तरद अहादीस में बयान फरमाई गई, उसको तस्लीम किया जाए, और जो बात नहीं बयान की गई उसके पीछे नहीं पड़ना चाहिए। मेराज कब हुई, कब हुई, इसकी तारीख मुतय्यन नहीं है, जहन में रखे। मैं ये बातें इसलिए अर्ज कर रहा हूं, जो बातें फैलाई जा रही है आज हमारे मुआशरे में, अलमिया ये है, जो कुरान की बात साबित है, जो मुस्तरद अहादीस में बात आ गई है, आज उसको फैलाने वाला कोई नहीं है। किसको फैलाया जा रहा है, उन बातों को जो गैर मुस्तरद है, उन बातों को जिसको पीछे बनाने वाले का पता नहीं, ये कौन बंदा है जिसने ये बातें बना बनाकर निकाल दी है और लोगों के सामने रख दी। मैं ये मेराज किस रात हुई, तारीख मुतय्यन नहीं है। हजरत सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमाईन, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो तरबियत याफ्ता हजरत हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको समझा दिया था कि दीन की हकीकत क्या है, किस चीज को महफूज करना है और किस चीज को महफूज नहीं करना। उन्होंने तो आपकी एक एक अदा को महफूज किया, एक एक अदा को महफूज किया, और इस तरह महफूज किया कि उसको अपने वामो गुमान में लाना भी बड़ा मुश्किल है कि उन्होंने हुजूर की अदा को कैसे महफूज किया। एक एक अदा साहबी रिवायत करते, तो रिवायत करते हुए बताते कि मेरी आंखें वो नक्शा देख रही है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस वक्त चेहरा अनवर पर अंदाज क्या था। एक एक अदा महफूज की है, एक एक बात महफूज की है। वो हजरात जो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू फरमाए और वुजू का पानी जमीन पर ना गिरने दे, ये बात सिर्फ कहने की हद तक नहीं, सोचे मोहब्बत का वो मेयार वो पैमाना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिसमें अथर को लगा हुआ पानी जमीन पर नहीं गिरता था, बल्कि हजरत सहाबा इकराम के हाथों में आता और वो पानी लेकर अपने जिस्म पर मल लेते कि ये पानी हुजूर के जिस्म अथर से लगकर आया, इसके मुबारक असरात हमारे जिस्म को भी हासिल हो जाए। देखो मामूली बात नहीं है। ऐसे लोग, उन्होंने तारीख बयान नहीं की कि कौन सी इसकी तारीख फला तारीख है, इसकी तारीख में मुख्तलिफ अकवाल है। जब भी किसी चीज की तारीख मुतय्यन ना हो तो समझ ले हजरत सहाबा इकराम ने समझा दिया, इसकी तारीख याद रखना कोई चीज जरूरी नहीं थी। हाँ, जो याद रखने की चीजें थी वो याद रखकर उम्मत को बताई है कि फला फला ये फला फला वक्त में हुआ। तो मेराज का वाकया कब हुआ, तो इसमें दो कौलें, एक है सन 5 नबूवत में, नबूवत यानी जनाबे नबी करीम सलम को जब नबूवत मिली थी, एक हम कहते हैं हिजरी साल, हिजरी तो हिजरत के बाद शुरू हुआ, तो नबूवत का साल जो होता है वो वाला कहलाता है। आपको जो नबूवत मिली, तो नबूवत मिलने के 5 साल, इसको कहते हैं सन 5 नबूवत, 5वें साल में मेराज अता हुई। और एक कौल है सन 7 नबूवत में आपको हासिल मेराज अता हुई, दोनों में से कोई भी ले लिया जाए। फिर किस महीने में हुई, बाज ने कहा रबीउल अव्वल में हुई, बाज ने कहा रबीउस सानी में हुई, बाज ने कहा रजब में हुई, बाज में रमजान का कौल भी है, यह भी मुतय्यन नहीं है। मशहूर यह है हमारे यहां कि 27 रजब को हुई, मशहूर यह है,
लेकिन मुतय्यन नहीं है। मैं अर्ज कर रहा हूं अब इससे लोगों ने कदम आगे बढ़ाना शुरू कर दिए कि रजब के महीने में रोजा भी रखो, रजब की फला तारीख को ये काम भी करो, रजब के अंदर ये भी करो ये भी करो। ये सब चीजें देखने के लिए जरूरी है कि ये वाला महीना ये वाली रात जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक में कितनी बार आई। सन 5 नबूवत में भी अगर ये मेराज हुई थी, इसके बाद कई बार ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अकदस जब दुनिया में मौजूद थी ये रात आती रही, आपने कोई काम नहीं किया, कोई खास नवाफिल नहीं पढ़े, कोई हुक्म नहीं दिया रोजा रखने का, कोई चीज करने का हुक्म नहीं दिया। इसलिए समझ लेना चाहिए जिस महीने की कोई फजीलत हम बयान करना चाहे वो फजीलत पहले मनकूल भी है कि नहीं है। अब ये मैसेज इतना चल रहा है अब नहीं कई सालों से, अब तक उस पर मुख्तलिफ जवाबात आ गए, फतावा आ गए, लेकिन फिर भी वो नहीं रुक रहा। क्या कि जिसने रमजान मुबारक की सबसे पहले खबर दी, नाऊज़ुबिल्लाह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नस्बत करके जिसने सबसे पहले ये खबर दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। आ रहा है आज भी आ रहा है ये वाला मैसेज चल रहा है। तो जन्नत इतनी आसान है और ये आपने लिया कहां से, कोई पता नहीं। हां ये वाली बात कहां मौजूद है, फेसबुक पर मौजूद है, यूट्यूब पर मौजूद है, नेट की दुनिया में मौजूद है, गूगल की दुनिया में मौजूद है, नहीं मौजूद तो हदीस की किताबों में मौजूद नहीं है। हदीस हमेशा हदीस की किताब से ली जाएगी, हदीस नेट से नहीं मिलेगी, गूगल से नहीं मिलेगी, फेसबुक या यूट्यूब से नहीं मिलेगी कि हमने फेसबुक में देखा यूट्यूब में देखा, वहां तो धड़ाधड़ दुनिया को गुमराह करने के लिए सब कुछ शेयर किया जा रहा है। लेकिन हदीस देखनी है तो हदीस की किताबों से देखनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह हां हमारे यहां अहादीस की तमाम किताबें महफूज है, रावियों के हालात महफूज है, एक एक चीज महफूज है। पहले हदीस की किताब में देखी जाएगी वाकईतन वहां मौजूद भी है कि नहीं है, इसके बाद हम कोई बात करेंगे। इसने अपने जहनों में ये रखें और ऐसी चीज आगे शेयर करने वाला भी मुजरिम है, आगे शेयर करने से भी इज्तनाब करना चाहिए। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिसने जानबूझकर मुझ पर झूठ बोला, जिसने जानबूझकर मुझ पर झूठ बोला उसका ठिकाना जहन्नुम है, जहन्नुम। अब वो जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, हमने कहा वो तो हदीस आ गई फेसबुक पर आई, हमारे पास यूट्यूब पर आ गई, व्हाट्सएप पर आ गई, किसी ने स्टेटस पर लगा दी, हमने ली चलो भी आगे शेयर कर दी। ऐसा चालू ना करें, ऐसी बात चालू ना करें, कल कयामत वाले दिन हमारी पकड़ हो जाएगी कि तुमने बगैर तहकीक के कैसे आगे शेयर कर दी, कैसे आगे भेज दी जब मालूम ही नहीं था। अब तो कुरान करीम की आयात नाऊज़ु बिल्लाह उनका तर्जमा लिखकर जारी कर दिया जाता है और वो कुरान की किसी आयत का तर्जमा ही नहीं होता। कई मरतबा ऐसा हो चुका है, एक बार नहीं है, यह अफसोस का मकाम है हमारे लिए, उसमें हमारी जिम्मेदारी है। सबसे पहली बात जो मैं अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये कि जितने मौजजे कुरान करीम में जिक्र किए गए उन मौजजों पर ईमान लाना फर्ज आयन है। लिहाजा जब भी किसी मौजजे का जिक्र हो, अल्लाह ताला ने बहुत सारे अंबिया को बहुत सारे मौजजे अता फरमाए, उनमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत सारे मौजजे अता फरमाए, एक मेराज का वाकया है, तो इस पर मिन्नो अन ईमान लाना जरूरी कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदारी की हालत में अपने जिस्म मुबारक के साथ मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गए और मस्जिद अक्सा से फिर आप सिदरतुल मुंतहा तक गए सातों आसमानों से ऊपर। एक बात तो ये है, दूसरा ये कि इसके साथ जो मुस्तनद वाकया है मेराज से मुतालिक वो आगे शेयर किया जाए, मुस्तनद वाकया उसके नीचे बाकायदा हदीस लिखी हुई हो, और अगर किसी मुस्तनद जरिए से आया है, किसी मुस्तनद इदारे से आया तब काबिले कबूल है, तब तो आप ठीक है आगे शेयर कर सकते हैं। अगर मुस्तनद इदारा नहीं है, उसमें आपको शशोपंज हो रहा है, तो फिर आप किसी मुफ्ती साहब से, किसी आलिम से, किसी ऐसे आदमी से जो अहादीस से वाकिफ है उससे पूछे, वो अगर बताता वाकियात हदीस शरीफ में है तो आगे शेयर कर सकते हैं, वरना इसको शेयर करने से इज्तनाब करें। यह हमेशा याद रखें, हमारी ऐसी जानबूझकर कुछ ऐसी पोस्टें की जाती है मेरी रेटिंग बढ़ जाए, मेरे लाइक्स बढ़ जाए, ये लाइक्स वाइक्स दुनिया में बढ़ जाएंगे लेकिन कवर में जाके मसला खराब हो जाएगा। ये दुनिया के लाइक बढ़ा के क्या करना है, अपनी पोस्टें को इतनी तरवीज करा के क्या करनी है, असल है हुजूर की बात को आगे फैलाया जाए, वो बात जो मुस्तनद हो, कुरान की उस बात को जो मुस्तनद जो जरिए से हम तक पहुंची है वो वाली बात आगे फैलाई जाए, ऐसी तमाम बातों के फैलाने से इज्तनाब किया जाए। अब मजीद बातें हैं इंशाल्लाह, उम्मीद रात को दरस कुरान में अर्ज करूंगा। दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد اللهم صل على الأمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا مالك الملك يا حكم الحاكمين हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में खबर रखूल फरमा दीजिए। जिस तरह आज आपने अपने घर पर आने की तौफीक अता फरमाई, इसी तरह रोजाना पांच वक्त अपने दर पर हाजिरी की तौफीक अता फरमा दीजिए। हमारी हमारे वाले
بیوی بچوں کی بہن بھائیوں کی دوستوں احباب کی تمام رشتے داروں کی اہل پاکستان کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے. بولے کریم اے الہ العالمین اے رب العالمین یا ذل جلال و اکرام یا اللہ یا اللہ یا رب العالمین جیسا آپ چاہتے ویسا ہم سب کو بنا دیجیے. یا الہ العالمین ہم سب کو پورے کے پورے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہم میں سے جو بیمار ہے, گھروں میں جو بیمار ہے, دوستوں احباب میں جو بیمار ہے, جنہوں نے اپنے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا ہے, یہ کہنا چاہتے نہیں کہہ سکے, یا امید رکھتے یا پیغام پہنچایا نہ پہنچ سکا, سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دیجیے. ہمارے استاد محترم جامعہ دارالعلوم کراچی کے مفتی حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی محمود اشرف صاحب کافی عالیم ہیں اور ان کی طبیعت انتہائی ناساز ہے, ان کے لیے بھی دعا فرمائے. اللہ تعالیٰ حضرت استاد محترم کو صحت اور قوت پہلے سے بڑھ کر عطا فرما دی. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مکمل پہلے سے بڑھ کر صحت اور قوت عطا فرما دے. ایک ساتھی کی بیٹی بیمار ہے, ایک ساتھی کا بیٹا بیمار ہے, انہوں نے بھی دعا کے لیے کہا ہے, اور ایک ساتھی نے اپنی والدہ کی طبیعت کے لیے کہا ہے, اور ایک نے خون کے خالو ہیں ان کو بھی ڈاکٹر نے جواب دے دیا, انہوں نے بھی دعا کے لیے کہا. یا الہ العالمین ان سب بیماروں کو خوب صحت عطا فرما دیجیے. بولے کریم اے الہ العالمین جو جو بیماروں کا علاج چل رہا ہے اسی کے اندر شفا رکھ دیجیے. اے الہ العالمین اے رب العالمین جتنے ہمارے آہستہ اپنے بعد دنیا سے جا چکے ہیں سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیجیے. رفاقت بھائی کا انتقال ہو گیا ہے, اور اسی طریقے سے ماسٹر عبد الجبار عباسی کا انتقال ہو گیا ہے, ہمارے ایک ساتھی ہیں ان کے بھائی کا انتقال ہو گیا ہے, اور دارالعلوم حسین کے ایک قاری صاحب ہیں ان کا انتقال ہو گیا ہے. یا الہ العالمین ان سب کی مغفرت فرما دیجیے, ان کے پاس انتقال کو سب جمیل عطا فرما دیجیے, اور ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دیجیے, ان کی آخرت کی منازل آسان فرما دیجیے, ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. بولے کریم اے الہ العالمین اے رب العالمین یا ذل جلال و اکرام یا اللہ جتنے بھی ساتھی اس سمے موجود ہیں ہم سب کے دلوں میں جتنی جائز سمجھتا ہے بات اپنے فضل سے پوری فرما دیجیے. بولے کریم اے الہ العالمین کل سے مدارس دینی میں وفاق کے امتحانات شروع ہونے والے, یا اللہ جتنے بھی طلبا مدارس کے اندر پڑھنے والے سب کو امتیازی نمبروں سے کامیاب فرما دیجیے. بولے کریم اے الہ العالمین اے رب العالمین یا ذل جلال و اکرام سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے, سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے, رقیق القلب رحیم المزاج حلیم الطبع بنا دیجیے, قلب سلیم فہم سلیم عقل سلیم عطا فرما دیجیے, عقل سلیم پر فضل عظیم عطا فرما دیجیے. مولا کریم اے الہ العالمین اے رب العالمین جتنی دعائیں آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں وہ سب ہم سب کے حق میں قبول فرما دیجیے, جن جن چیزوں سے بڑا مانگی ان سب سے ہم سب کو بڑا عطا فرما دیجیے. اللهم كل خير لكل مسلم ومسلمة, اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جل دنیا میں جہاں کہیں دین کا جسم داخل کا ہو رہا ہے سب کو اپنی بات کا قبول فرما لیجیے. تبلیغی جماعتوں کی مدارس کی مساجد کی خانقاہوں کی علماء کی تمام مسلمان عالم کی حفاظت فرما دیجیے. مرتے دم تک ہم سب کو دین سے جوڑے رکھیے, یا نہ مرتے دم تک ہم سب کو دین سے جوڑے رکھیے. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة, اللهم زلنا ولا تنقصنا, وأكرمنا ولا تهنا, وأعطنا ولا تحرمنا, وآسرنا ولا تفسر علينا, وارضنا وارض عنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا, اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غايه رغبتنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين, برحمتك يا ارحم الراحمين. امين يا رب العالمين.